किसान और तोता मिलकर सारे संतरे का जूस पी जाते हैं। जैसे ही आखिरी बूंद खत्म होती है, किसान को गुस्सा आता है। अरे, सब तू ही पी गया? वो डंडा उठाता है और तोते को मारने लगाता है। तोता डर के मारे फुदकता है और चुपचाप एक केले का पेड़ लगाता है। समय बीतता है, पेड़ बड़ा होता है और उस पर केले लटकने लगते हैं। तोता ट्रैक्टर से भर के केले लाता है। लो किसान भैया, भूख मिटाओ। पर किसान की भूख शांत नहीं होती है। फिर तोता झुंझलाकर किसान को उठाता है और अनार के खेत में पटक देता है। फिर किसान का भूख शांत हो जाता है और तोता बैठकर रोने लगता है क्योंकि आपने अब तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है।